हाँ, तो दोस्तों आप लोग जब भी सैमसंग का मोबाइल में जो है कीपैड वाले में जब भी माइक चेंज करते हो तो कस्टमर का एक शिकायत हमेशा रहता है कि भाई आपने माइक बदला है और इसमें नॉइस बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो उसी का आज हम सॉल्यूशन करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये J2 का माइक है, आप देख सकते हैं डायग्राम में भी J2 का एक माइक लेंगे और उसमें 2.5 के का रजिस्टर लेकर के कुछ इस प्रकार से ज्वाइंट करके और 2 जंपर वायर ले लेंगे और बोर्ड में इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे ही इस तरीके से हम लोग कनेक्ट कर देंगे तो हमारा जो भी प्रॉब्लम नॉइज़ का है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। जब भी इधर से आप कॉल कीजिएगा तो जो नेक्स्ट अगला वाला बंदा है उसको कोई भी किरकिर या कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देगा, एकदम परफेक्ट आवाज़ जाएगा, एकदम मस्त।